Good morning, students. I hope you all are fine and you all are paying attention to your studies at home. So today we are going to discuss the chapter 2, Dear Mrs. Naidu, from your English literature book. Now, we have already discussed half of this chapter, that how a little 12 years old girl has written a letter to someone she is inspired by, someone who is very popular and someone who is very unusual, bahut anokhi. So this chapter is a letter written by a 12 years old girl to Mrs. Sarojini Naidu. Sarojini Naidu, aap sab jante ho? So Sarojini Naidu was the first woman president of Indian National Congress Party, as well as the first woman governor of Uttar Pradesh. Apart from this, she was also known as Nightingale of India, and she was a very great poet, as well as a very important role was played by her in India's freedom struggle. So she was a very great personality. Okay, so ये जो लड़की है 12 साल की, उसने इस चैप्टर में इसे सरोजनी नायडू को एक लेटर लिखा है, क्योंकि उसकी जो टीचर है मिस एनी, उन्होंने क्लास में, क्लास 6 के फर्स्ट वीक में ही सभी बच्चों को एक असाइनमेंट दिया था, जिनमें उनको उस इंसान को लेटर लिखना था जिसके बारे में वो और जानना चाहते हैं, जिसके जैसे वो बनना चाहते हैं, जिसको वो एडमायर करते हैं. एंड शी चोज टू राइट टू मिसेस सरोजनी नायडू. ओके, नाउ व्हाट डज शी राइट इन द लेटर? Let's see that. Even though it was only the first week of school, Miss gave us an assignment. Miss says that now that we are in the 6th standard, it is time for us to be serious. Every teacher says this every year, but none of them ever gave us assignments during the first week of school, so any miss might mean it. The assignment is to write letters to someone we would like to get to know better. She said that we could pick anyone as long as we explain why. As you have probably concluded, Mrs. Naidu, I picked you. Okay. So, uska classes ka first week tha. Okay. और फर्स्ट वीक में ही एनी मिस ने सब बच्चों को असाइनमेंट दे दिया, जिसमें क्या करना था उनको, अपने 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 आप से, खुद से लेटर्स लिखने थे उस इंसान को जिसको वो और अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं. और वो किसी भी इंसान को पिक कर सकते थे, बस उन्हें अच्छे से एक्सप्लेन करना था कि वो क्यों उनको पिक कर रहे हैं. ओके, और इसी से पता चलता है कि उस 12 साल की बच्ची ने किसे पिक किया लेटर लिखने को, मिसेस नायडू को. This is the first time I have said, written. As you can see, यहाँ पे said काटा हुआ है, फिर यहाँ पे देखो this proves काटा हुआ है. क्यों काटा हुआ है ये? क्योंकि ये original वो letter है जो उस लड़की ने Mrs. Naidu को लिखा था. और बच्चे, you all know that जो बच्चे होते हैं वो बहुत से mistakes करते थे, उससे भी mistakes हो रही थी, और जो जो mistakes हो रही थी उससे letters लिखने में उसको वो cut करते जा रही थी. इसलिए यहाँ पे उसके mistakes जो है वो दिखाया गया है कि उसने कैसे mistakes किए और उसे cut करके change किया है. Understood. That's why these words are cut. Now, this is the first time I have written the word concluded. It's an English word that means figured out based on clues and evidence. I learned it by reading detective stories. Even though our English miss says these are useless rags, I conclude that she is wrong. Okay. So, क्या बोलती है वो लड़की कि पहली बार है कि उसने वर्ड जो है कंक्लूडेड जो है वो यूज किया है. और ये वर्ड उसने कहाँ से सीखा था? बाय रीडिंग डिटेक्टिव स्टोरीज. डिटेक्टिव स्टोरीज, जासूसों की कहानियां पढ़ के उसने ये वर्ड सीखा था. और इस वर्ड का क्या मतलब है? किसी कंक्लूजन पे पहुंचना, किसी चीज के बारे में पूरी अच्छे तरीके से समझ विचार के उस पर अपना फैसला देना, उसको बोलते हैं कंक्लूडेड. ओके, तो उसने डिटेक्टिव स्टोरीज पढ़ के ये वर्ड सीखा था, पर उसकी इंग्लिश मिस जो थी वो क्या बोलती थी कि डिटेक्टिव स्टोरीज यूजलेस है, बेकार है, उसे पढ़ने से कोई फायदा नहीं है. बट वो पढ़ने के बाद, नए नए वर्ड सीखने के बाद क्या समझ में आया उस लड़की को, कि वो उसकी जो टीचर थी वो गलत थी. ऐसा नहीं है कि डिटेक्टिव स्टोरीज यूजलेस है. शी वॉज रॉन्ग, हर टीचर वॉज रॉन्ग. I understand if you find this confusing, Mrs. Naidu. After all, you and I don't have much in common. For one thing, I'm alive and you are, well, you are not. Okay, वो क्या बोलती है कि मैं समझ रही हूँ मिसेज नायडू कि आपको मेरी बातें बहुत कन्फ्यूजिंग लग रही होगी, क्योंकि आपके और मेरे बीच बहुत कुछ कॉमन नहीं है, हमारे बीच कुछ भी ज़्यादा मिलता जुलता नहीं है. और एक चीज़ तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन नहीं है, और वो ये है कि मैं जिंदा हूँ और आप अब इस दुनिया में नहीं है. यू आर नॉट अलाइव एनी मोर.
I'm sorry if that was rude, but I have never written to a historical firstly write dead deceased passed on. Okay, so she is saying कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि अगर मुझे माफ़ करना अगर मैं आपको rude लग रही होंगी, पर मैंने इससे पहले क्या लिखती है dead deceased passed on. तो उसे समझ में नहीं आती कि कैसे रिस्पेक्टफुली वो मिसेस नायडू को एड्रेस करे, कैसे रिस्पेक्टफुली वो उनके बारे में लिखे. तो इतने सारे वर्ड्स काट कर वो किस वर्ड पे आती है, हिस्टोरिकल, जिसने बहुत हिस्टोरिकल काम किए हो और अब उस दुनिया में नहीं हो, उस पर्सन के बारे में मैंने पहले उस पर्सन को मैंने कभी पहले लेटर नहीं लिखा, इसलिए मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं कैसे पोलाइटली आपसे आपके बारे में बताऊँ, यहाँ पे आपके बारे में बोलूँ. यहाँ पे हियर्स अनदर डिफरेंस बिटवीन अस, एक और डिफरेंस है हमारे बीच. फर्स्ट डिफरेंस क्या था कि वो जिंदा थी और मिसेस सरोजिनी नायडू वॉज नो मोर. सेकेंड डिफरेंस क्या है, लेट्स सी. व्हेन यू वर 12, विच इज हाउ ओल्ड आई एम नाउ, यू रोट अ पोएम दैट वॉज थाउजेंड्स ऑफ लाइन्स लॉन्ग एंड इट वॉज इन इंग्लिश. आई डोंट थिंक आई कुड राइट दैट मेनी लाइन्स इन एनी लैंग्वेज, डेफिनेटली नॉट इन इंग्लिश. वो क्या बोलती है, एक और चीज़ हमारे बीच डिफरेंट है और वो ये है, जब आप 12 साल की थी तो आपने 1000 लाइन्स की पोएम लिखी थी, वो भी इंग्लिश में. और मैं तो पोएम 1000 लाइन्स की पोएम इंग्लिश में तो क्या किसी लैंग्वेज में नहीं लिख सकती. ऑल्सो व्हेन यू वर 12 यू टॉप द मद्रास यूनिवर्सिटी मैट्रिकुलेशन एग्जाम. आई टॉप द क्लास 5 एग्जाम, बट आई डोंट थिंक आई कुड टॉप अ कॉलेज एग्जाम इवन इफ आई स्टडीड रियली रियली हार्ड. यू फाउट फॉर इंडियाज फ्रीडम एंड वन. आई हैव फाउट फॉर एनीथिंग, आई हैवंट फाउट फॉर एनीथिंग. इफ आई डिड आई एम नॉट श्योर इफ आई वुड विन, स्पेशली इफ आई वॉज फाइटिंग अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स हु हैव लॉट्स ऑफ स्पाइस एंड डिटेक्टिव्स एंड थिंग्स दैट आई डोंट थिंक वी हैव इन इंडिया. ओके, वो क्या बोलती है कि आपने इंडिया के फ्रीडम के लिए फाइट किया और आप जीत गए. आप जब मैट्रिकुलेशन का एग्जाम दिया आपने, तो आपने पूरे यूनिवर्सिटी में टॉप किया. मुझे नहीं लगता कि मैं कभी भी किसी भी कॉलेज एग्जाम में पूरी यूनिवर्सिटी में टॉप कर पाऊंगी. और आपने फ्रीडम के लिए फाइट किया इंडिया के लिए और आप जीती भी. और वो क्या बोलती है, मैंने कभी किसी चीज़ के लिए फाइट ही नहीं किया और मुझे नहीं लगता कि मैं अगर फाइट करूंगी भी तो मैं जीत पाऊंगी. ओके, यू लिव इन अ ह्यूज हाउस विद लॉट ऑफ रूम्स एंड मेड्स टू डू योर हाउस वर्क. माई हाउस हैज ओनली वन रूम एंड अम्मा इज मेड हु डज अदर पीपल्स हाउस वर्क. वो क्या बोलती है कि मिसेस सरोजिनी नायडू के बहुत से रूम्स थे उनके घर में और उनके बहुत से मेड्स थे उनके काम करने के लिए, बट उस लड़की के पास सिर्फ एक ही रूम है और उसकी माँ खुद एक मेड है जो कि दूसरों के घर काम करती है. यू हैड लॉट्स ऑफ ब्रदर्स एंड सिस्टर्स एंड देन यू हैड लॉट्स ऑफ किड्स. आपके बहुत सारे भाई बहन थे और आपके बहुत से बच्चे थे, पर उसके कोई भाई बहन नहीं है और बिकॉज शी इज़ अ किड हरसेल्फ, इसलिए उसके कोई बच्चे भी नहीं है. Here is why I decided to write to you. I am reading a book about your life. Vimla madam gave it to me, or she gave it to Amma to give it to me. I haven't read all of it yet. It's in English, but much more complicated English than the kind they use in detective stories. वो क्या बोलती है कि इतने सारे differences होने के बावजूद भी उनको इसलिए लिख रही है क्योंकि उसने उनके जीवन के ऊपर एक book पढ़ा है जो कि Vimla madam ने उसे पढ़ने के लिए दिया था. उसने अभी तक सिर्फ उसके उनके चाइल्डहुड के बारे में, उनके बचपन के बारे में ही पढ़ा है. और क्यों बस वो इतना ही पढ़ पाई है, क्योंकि वो जो बुक है वो इंग्लिश में लिखी हुई है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड, बहुत डिफिकल्ट इंग्लिश में लिखी हुई है. सो इट्स टेकिंग मी सम टाइम. सो फार आई हैव ओनली रेड द पार्ट अबाउट योर चाइल्डहुड, बट दैट पार्ट मेक्स मी लाइक यू. अभी तक मैंने सिर्फ आपके चाइल्डहुड के बारे में पढ़ा है और आपका चाइल्डहुड मेरे चाइल्डहुड से बहुत ज़्यादा सिमिलर पाया, मैंने बहुत ज़्यादा सेम पाया है. When you were my age or even younger, Mrs. Naidu, it seems as like you stood up to parents and teachers and all the adults who don't understand anything at all, but act like they do. क्या सिमिलर पाया है उसने मिसेस नायडू में और खुद में, कि जब वो उनके एज की, उसके एज की मिसेस नायडू थी तो वो भी उसी की तरह अपने टीचर्स और अपने पेरेंट्स के सामने डिसएग्री करने की हिम्मत रखती थी, उनके सामने अपना पक्ष रखने की हिम्मत रखती थी जब उन्हें लगता था कि वो गलत हैं और वो सही हैं, या फिर जब वो उनके बातों से सहमत नहीं होती थी. फॉर एग्जाम्पल द बुक सेज दैट योर पेरेंट्स वॉन्टेड यू टू स्पीक इंग्लिश इंस्टेड ऑफ बंगाली. इट सेज यू लॉक्ड yourself in a room for a whole day because you disagreed with them, didn't even come for lunch. जैसे कि उस बुक को पढ़ने से उसे पता चला कि जब मिसेस नायडू को उनके पेरेंट्स ने जबरदस्ती इंग्लिश पढ़ने के लिए कहा जबकि वो बंगाली पढ़ना चाहती थी, तो उन्होंने अपने आप को रूम में पूरे दिन के लिए बंद कर दिया था क्योंकि वो अपने पेरेंट्स की बात से सहमत नहीं थी.
I don't know if this is true or just a story, but if I had a house with more than one room, there's a plenty of times I would have locked myself behind a closed door. और बोलती है कि मुझे नहीं पता कि ये स्टोरी सच है या नहीं, बट अगर उसके घर में भी एक से ज़्यादा रूम होते तो वो भी जब जब अपने पेरेंट्स से डिसअग्री करती तो वो भी ऐसा करती, अपने आप को रूम में लॉक कर देती मिसेस नायडू की ही तरह. I guess that's why you seem like someone who understands kids like me. Like maybe you wouldn't mind if I ask you questions and read detective stories and stayed at school late so that I don't have to go to Vimla Madam's house. इसलिए उसे लगता है कि मिसेज नायडू अगर होती तो वो उसके जैसे बच्चों की बात समझती. वो समझती कि क्वेश्चन पूछना कोई बुरी बात नहीं है, क्वेश्चन पूछने चाहिए. वो समझती कि डिटेक्टिव स्टोरीज पढ़ना भी बुरी बात नहीं है, वो पढ़ सकते हैं बच्चे. वो समझती कि देर तक स्कूल में रहने में कोई बुराई नहीं है. ओके, एंड नाउ आई हैव कम्प्लीटेड माई फर्स्ट असाइनमेंट विच इज़ टू इंट्रोड्यूस माई सेल्फ टू द पर्सन दैट आई एम राइटिंग टू. टू बी कम्प्लीटली ऑनेस्ट, माई ब्रेन एंड माई हार्ट फील एग्जैक्टली द सेम व्हेन आई स्टार्टेड. ओके, तो बोलती है कि इसी तरह से मैंने अपना पहला असाइनमेंट, जो कि जिस पर्सन को आप जानना चाहते हो बेहतर तरीके से, उससे अपने आप को इंट्रोड्यूस करना था, वो कम्प्लीट कर लिया. उस लड़की ने खुद को मिसेस नायडू से अब इंट्रोड्यूस कर दिया और अभी उसे बहुत अच्छा लग रहा था मिसेस नायडू को ये लेटर लिख करके. ओके, फिर वो क्या लिखती है, ऑल द बेस्ट सरोजिनी. अब यहाँ क्या पता चलता है, एक और सिमिलैरिटी है उस लड़की और मिसेस सरोजिनी नायडू के बीच. क्या, कि उस लड़की का भी पहला नाम सरोजिनी था और मिसेस नायडू का भी पहला नाम क्या था, सरोजिनी था. ओके, सो दैट्स ऑल. दिस स्टोरी इज अबाउट. आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट एंड एन्जॉयड इट. ट्राई टू मेक योर ओन सेंटेंसेस एंड राइट द वर्ड मीनिंग्स इन योर कॉपीज एंड रीड द स्टोरी वंस अगैन ऑन योर ओन. थैंक यू.